अस्सलाम वालेकुम माय फ्रेंड। उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे, अपने घरों में खुश और आबाद रखे। जी आज हम बिना मेहनत के जो है ना फटाफट सा देसी घी बनाएंगे और इसमें ताकतवर सा ऐसा आपको फार्मूला बताऊंगी जिससे ये ज़बरदस्त सा और झटपट से जो है ना बन जाएगा। तो ये मैंने मलाई ले ली थी, इसको मैंने सारी ओवरनाइट जो है ना निकाल के रखा है। जब ये मेल्ट हो गई, मतलब पत्थर थी, तो जब ये अपनी नॉर्मल कंडीशन में आ गई तो इसको मैंने कढ़ाई में डाल के तो देखें ऊपर चूल्हे पे रख दिया। अब इसको हम अच्छी तरह मेल्ट कर लेंगे, इसी तरह चम्मच चलाते हुए मलाई को। आग हमने मीडियम टू हाई रखनी है, ना बहुत ज़्यादा तेज़ और ना बहुत ज़्यादा हल्की। तो देखें जी हमारी जो है ना मलाई मेल्ट होनी शुरू हो गया। तो इसी तरह हम चम्मच चलाते जाएंगे तो ताकि जो इसमें इस तरह लम्स हैं वो सारे ख़त्म हो जाएं और ये जो है ना आ जाए बिल्कुल क्रीम की, मतलब लिक्विड शक्ल में। तो फिर हम इसमें आपको बताऊंगे कि कैसे हम इसको ना बनाएंगे घी। अच्छा, मेरे अंदाजे से जो मैं चीज़ इसमें डालूंगी ना उससे इसकी जो है ना ताकत दुगनी बढ़ जाएगी। देसी घी तो वैसे भी बड़ा फ़ायदेमंद होता है, वो भी ख़ास तौर पे घर का बना हुआ, खालिश केमिकल से पाक। और जो मैं इसमें चीज़ डालती हूँ ना, मेरे अंदाजे से उसकी भी ताकत जो है ना इसमें शामिल हो जाती है, ग़िज़ाइयत तो ये ज़्यादा डबल जो है ना काम करता है। तो देखें जिसको मैंने अच्छी तरह मेल्ट कर लिया, ना हमें वो इसको मक्खन बनाने की टेंशन, ना कोई गालना की बात, फटाफट एन जैसी जना आसानी नाल बना लेने। तो ये देखें जी जब ये इस तरह हमारा मलाई अच्छी तरह मेल्ट हो जाए और इसको मैंने 4 से 5 मिनट के लिए पका लिया। और ये है जी वो फार्मूला जो मैं इसमें इस्तेमाल करूँगी, गंदम का आटा। आपने वो एक कटोरी भर के इसमें डाल देना। जैसे कि ये मेरी कढ़ाई देख लें मुंह तक भरी हुई है, तो इसके अंदर जो है ना मैंने एक कटोरी के करीब जो है ना गंदम का आटा डाल दिया और इसको अच्छी तरह इसके अंदर हमने मिक्स कर लेना है। अच्छा, ये से आप ये मत सोचिए जाए कोई टेस्ट नहीं इसमें फ़र्क आएगा, ना ही कोई इसमें ये होगा। सिर्फ इससे ये होगा कि ये जल्दी जो है ना थिक हो जाएगा और जल्दी से ये घी निकलना शुरू हो जाएगा और साफ़ और शफाफ निकलेगा, ना जलेगा, ना कोई स्मेल, ना कोई बात। मेरे पास जब टाइम कम होना तो मेरा दिल ना कर रहा हो कि मैं इसका पहले मक्खन मलाई का बनाऊं या फिर इसको करके तो करूँ, तो मैं इसी तरह जो है ना ये घी बना लेती हूँ तो झटपट बन जाता है। तो ये देखें जी थोड़ी देर बाद ही ये देखें गाढ़ा होना शुरू हो गया है। अब 3 से 4 मिनट इसको हम इसी तरह चलाएंगे तो मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसे हल्का हल्का इसके ऊपर जो है ना आना शुरू हो जाएगा घी। तो इसी तरह फिर इसको हम जो है ना 5 मिनट तक चलाते जाएंगे तेज़ आग के ऊपर। तो हमारा बिल्कुल घी बन के जो है ना तैयार हो जाएगा, साफ़ और शफाफ। और जो इसके अंदर हमने डाला है ना आटा, मैं आपको जब घी बन जाएगा मैं दिखाऊंगी कि वो बिल्कुल नीचे बैठ जाएगा, डिस्कार्ड हो जाएगा और बिल्कुल उसका कोई जो है ना आपको नहीं होगा। तो ये देखें जी इस तरह ये देखें घी बनना शुरू हो गया। ये जो है ना बन रहा है, अभी मज़ीद ये जो है ना पकेगा। तकरीबन 5 से 10 मिनट इसको हम पकाएंगे। झटपट से जो है ना ये बन जाता है, कोई इसमें इतनी टेंशन नहीं है। तकरीबन आधे घंटे के अंदर ना हमारा देसी घी इस प्रोसीजर से जो है ना बन के तैयार हो जाता है और बड़ा ही जो है ना टेस्टफुल लगता है। सिर्फ ये है कि आटा डालने के बाद ये थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ती है, जैसे हम खीर वगैरह बनाते हैं कि इस चम्मच को आप थोड़ी थोड़ी देर तक चलाते रहें ताकि जो है ना आटा वगैरह नीचे बैठ के जले नहीं। बस इस बात का हमने ध्यान रखना है। तो ये ज़बरदस्त सा जो है ना बन जाएगा। तो ये देखिए मैं इसका चम्मच चला रही हूँ, तकरीबन मैं आपको थोड़ी देर बाद दिखाती हूँ कि फिर जो है ना मज़ीद ये हमारा ऑयल निकलेगा और ये साफ़ एंड शफाफ होगा। मैं आपको भी दिखाऊंगी। अभी ये और पक ले, ये भी बहुत पकेगा। तकरीबन 5 से 10 मिनट बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखें जी तकरीबन 5 मिनट हो चुके थे। तो ये देखें माशाल्लाह कैसे घी ऊपर आ गया और ये जो है ना मटीरियल नीचे बैठ गया। अभी भी इसको मैं मज़ीद पकाऊंगी हल्की आग के ऊपर, तकरीबन 2 से 3 मिनट आके जो है ना मैं आपको भी दिखाती हूँ कि जो इसमें थोड़ी सी लेस है ना ये और ख़त्म हो जाएगी और जो है ना बिल्कुल ये डिस्कार्ड हो जाएगा। तो ये देखें जी कितना साफ़ है घी। ये देखें कोई इसमें ये नहीं है कि लम्स आ रहे हैं, आटे के बूरा आ रहा है या कुछ भी नहीं। तो ऐसे साफ़ और शफाफ जो है ना ये घी बन के तैयार हो गया। मैं आपको चम्मच भी डाल के दिखा रही हूँ और बिल्कुल कोई स्मेल नहीं आएगी। अच्छा, आटा डालने से जैसे मैंने आपको कहा था मुझे लगता है कि इसमें ताकत जो है ना दुगनी हो जाएगी क्योंकि हमने गंदम को भी इसके अंदर पका लिया है। तो ये देखें जी कैसे ये हमारा डिस्कार्ड हो गया, बिल्कुल नीचे बैठ गया और साफ़ और शफाफ घी जो है ना ऊपर आ गया। अब इसको थोड़ी देर हम ठंडा करेंगे क्योंकि अभी गर्म है। तो इसको थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे, फिर इसको हम किसी जार के बाउल के अंदर ना शिफ्ट करेंगे। अच्छा, मैं इसको ये ना खुले मुंह वाले बाउल के अंदर शिफ्ट करूँगी ताकि जो है ना फिर मुझे रोटी वगैरह में लगाने में आसानी रहे। तो इसी तरह आप किसी भी शीशे के जार में या किसी भी चीज़ में आप रख सकते हैं इसको, तो फ्रीज़ कर लीजिएगा बाद में। तो ज़बरदस्त, मैं आपको भी फ्रीज़ कर किया हुआ भी दिखाऊंगी कि किस तरह ये जमेगा और वाइट ही रहेगा। तो ये देखें जी ये मैंने खुले मुंह वाले बर्तन में डाल लिया था, मैंने प्लास्टिक का कंटेनर लिया
तो ये देखें, तो घी देखें माशाल्लाह कितना ज़बरदस्त बना है, कोई इसमें वो बूरा वगैरह आटा वगैरह नहीं आ रहा, साफ़ है। और कलर देखें माशाल्लाह कितना ज़बरदस्त इसका है। मैं आपको पूरा जो है ना ये दिखाती हूँ, इतनी अच्छी और खुशबू आ रही है इसमें से ज़बरदस्त सी घी की। और अब इसको मैं डीप फ्रीज़र में रख के और फिर आपको दिखाती हूँ कि इसका जमने के बाद भी इसका जो है ना कलर कैसे वाइट रहेगा। तो ये देखें जी, अब तकरीबन 4 से 5 घंटे हो चुके थे, इसको मैंने रख दिया हुआ था डीप फ्रीज़र के अंदर। तो ये देखें कैसे ज़बरदस्त सा जम गया और कितना अच्छा जो है ना इसका कलर आया है, वाइट या जैसे देसी घी का होना चाहिए। तो आप ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करिएगा, फ्रेंड एंड फैमिली में भी शेयर किया करें। अगर आप लोगों को हमारी रेसिपी पसंद है तो जल्दी से आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि आने वाली तमाम नोटिफिकेशंस आपको मिल सकें। जज़ाकल्लाह।